बायोप्लाजिन नंबर 6 कफ कोल्ड एंड कैटरेक्ट, खांसी नज़ला और सर्दी के लिए। बायोप्लाजिन नंबर 6 होम्योपैथिक मेडिसिन फेरमफॉस, काली म्यूर, मैग्नीशियम फॉस, नेट्रम्यूर और नेट्रम सल्फ की कॉम्पोजिशन से बनाई गई है। बायोप्लाजिन नंबर 6 को आप खांसी नज़ला और सर्दी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्दी लग जाने से खांसी की शिकायत में इजाफा हो जाए और साथ साथ सीने में भी बहुत ज़्यादा दर्द हो और आपका निज़ाम तनफ़ुस मीन्स रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट आपका इन्फेक्टेड हो गया हो, जिसकी वजह से सांस लेने में भी आपको तकलीफ हो, बलगम आपको बहुत ज़्यादा आता हो और खांसी ऐसी हो जिससे आपको कंटिन्यूसली सीने में दर्द महसूस हो, साथ साथ नज़ला हो जो बहता हो और आपको सर्दी भी बहुत ज़्यादा लगती हो। बायोप्लाजिन नंबर 6 खांसी नज़ला और सर्दी का बहुत ही मौसर इलाज है। शेयर दिस वीडियो with your loved ones. Do subscribe to my channel for more information. Thank you.